हाँ पापा। नहीं मैं तो घर पे हूँ। अरे मैं कुछ झूठ बोलूंगा नहीं, टीवी देख रहा हूँ। मम्मी साथ में। मम्मी हाल मम्मी से बात कर लो। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। हेलो, हाँ राजेंद्र के पापा जी। मैं पहले बता रही हूँ, मेरे बेटे में कुछ भी वो मत उठाओ। अच्छा। और नहीं तो रात में आऊंगा, बेलन मारूं। मान लो दादी से बात कर लो। मजा आएगा ना भिड़ो। हेलो, अल्लाह, हाँ है वो तो मेरे साथ है। मेरी टीवी देख रहा है, सूर्य षष्ठी की आवाज सुनने लगे। आएगा ना भिड़ो। मैं क्या बोलूं, मैं जैसा तुम्हारा बेल कर रहा हूँ यहाँ पे अंजलि लेके जा। अरे देवा, ये गड़बड़ है बाबा।